किसान और बिल्ली दोनों मिलकर खूब मेहनत करके रेगिस्तान में एक घर को बनाते हैं। यह बिल्ली खूब मेहनत करती है और दूर दूर से पानी को भरकर लाती है। तो यहाँ किसान भी खूब मेहनत करके ईंटों को लाता है। फिर धीरे धीरे घर बनकर तैयार हो जाता है और एक दिन किसान उसी घर में मजे से सो रहा होता है। तभी अचानक से मौसम खराब हो जाता है और तेज बारिश होने लगती है। तेज बारिश से पानी की बाढ़ आ जाती है और किसान का घर टूटकर पानी में बह जाता है। फिर बेचारी बिल्ली यह सब देखकर बहुत रोने लगती है, क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं